Please mute yourselves once you join the meeting. माइक्रोसॉफ्ट वाली मीटिंग को लीव कर दे। Yes, you all are advised to leave that meeting on MS Teams. I'll mark your attendance from this meeting for this lecture. Please keep your mic on mute mode. I think most of the students have already joined. Please ask your peers to join this meeting. Adip, are you there? Yes, ma'am. Adip, I'll just send you the link of meeting on your WhatsApp. Please paste that link in your WhatsApp group. Yes, ma'am. So I've that already anyone, you have pasted done. It? Yes, ma'am. Thank you so much. Thank you so much, Adip. Our speaker for today is in the meeting, I think. Hitesh sir. Yes, Alisha ma'am. Thank you so much. Thank you so much for joining today. Let me just, my camera is not working somehow. So I will not be able to switch my camera on. Thank you so much for joining us today, Hitesh sir. Hitesh sir is a criminologist actually, and he's a very qualified research scholar. He is a doctoral fellow at Tata Institute of Social Sciences currently, and he is also working on ad hoc basis with Center for Economic Crime and Current Affairs. No, wait a minute. I faced technical difficulties. Sorry, sir. Yes, Hitesh sir has earned his MPhil in social sciences with a specialization in the area of victimology and research methodology. Also, he has completed his post graduation in applied criminology from Sardar Patel University of Police Security and Criminal Justice, Jodhpur. And he also received a certificate of merit and title of criminologist by Governor and Chancellor of Rajasthan State for his splendid contribution in the research on victim compensation scheme in Rajasthan. He has also worked as a research officer in Social Defense Center and Gender Studies, a government-sponsored unit of Department of Social Justice and Empowerment
of Government of Rajasthan, and also have been an intern in the Office of Indian Olympic Association, Research and Investigation Analysis Wing, CBI and CHRI. Currently, he is pursuing his PhD from Tata Institute of Social Sciences, Mumbai, on social media and crime victimization. Mr. Goyal has also been part of various national and international conferences and workshops as an organizer, moderator, and presenter. He has published around more than 7 books and 12 research papers in national and international journals in various fields such as criminology, victimology, law, social sciences, etc. And recently he has edited a book on mob lynching, legal and social dimensions in India. And he also is a guest faculty in Jail Training Institute, Rajasthan. As an ad hoc basis, he has joined Center for Economic Crime and Counter Corruption Studies at Police University, Jodhpur. Sir, we welcome you on behalf of School of Law, Manipal University, Jaipur. We welcome you to this session and we thank you for taking out time for this session and enlightening us about betting and gambling law in India. So over to you, sir. Thank you so much, Alisha, and for giving me this wonderful opportunity. Thank you so much for the kind, this itna bada wala introduction. Thank you so much. So welcome all the students. So we are here to discuss about the sports law in special reference to gambling and betting. Although without wasting the time, I'll just move forward on my slide. PowerPoint presentation slide. एक छोटा सा स्लाइड बनाया है जस्ट टू अंडरस्टैंड जस्ट टू फैमिलियर अबाउट द स्पोर्ट्स लॉ एंड द सिचुएशन ऑफ ऑनलाइन बैटिंग ऑनलाइन गेम्स गैम्बलिंग जो आपका टॉपिक है सो दिस विल कवर योर अंडरस्टैंडिंग एंड साइमल्टेनियसली इट विल कवर योर सिलेबस ऑल्सो सो One second now. Yes, sir. Just a little bit of instructions for all the students. Please keep your mic on mute mode. You'll be getting a chance of interaction in the last 10 minutes of this session. So please keep your video and audio both as off mode. Thank you so much. I hope it is visible to all of you. Yes, sir. Yes, the screen is visible. Okay, now. So we can start. सो ऑलरेडी इंट्रोडक्शन मेरा हो चुका है गाइस वी विल स्टार्ट विद द स्पोर्ट्स लॉ बैटलिंग बैटिंग एंड गैम्बलिंग सो बिफोर स्टार्टिंग दिस टॉपिक आई होप यू ऑलरेडी रेड अबाउट स्पोर्ट्स लॉ एंड द डायमेंशंस ऑफ स्पोर्ट्स लॉ वेरियस डायमेंशंस ऑफ स्पोर्ट्स लॉ इन योर प्रीवियस टॉपिक्स The global sports sector is estimated to be worth around 480 to 620 billion dollars. एक इतना बड़ा सेक्टर है जिसमें इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट है और इतने बड़े रिवेन्यूज है कि आज नहीं तो कल इन सब लॉस की जरूरत तो पड़ने वाली थी ठीक है सो वॉट इज द स्टेटस ऑफ इंडियन स्पोर्ट्स उसका कितना कॉन्ट्रीब्यूशन है The Indian sports and fitness goods market reached a value of $3,621 million in 2017. Okay, so ये data friends BCCI का है और मैं तो इसे genuine ही मान रहा हूँ but maybe if you find something something bad in that तो please आप लोग इसको correct कर लीजिएगा okay the market value is further projected to reach around $6,054 million dollar by 2024
it's basis on compound annual growth rate of 9.0% during 2019-2024. ये हमारे जो सेंट्रल ऑडिट हमारा है टैग का जो है ये वहां का डेटा है और ये इसकी जो हमारा जो कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट है जो चक्रवृद्धि ब्याज है उसके हिसाब से ये बढ़ता रहता है. तो यहाँ पर एक ऐसा है कि लाइक जो ये मार्केट वैल्यू है इसका बेटिंग एंड गैम्बलिंग जो भी ऑनलाइन स्पोर्ट्स भी इसमें शामिल हैं सारे, तो इसके अंदर जो भी जैसे कि इसमें प्रोजेक्टेड वैल्यू दे रहे कि 2024 तक इतना होने का चांसेस है. तो अभी ये ड्यूरिंग द कोविड 19 दिस इज द ओनली सेक्टर इन इन दिस कोविड 19 इन दिस पैंडेमिक जो अफेक्ट बिल्कुल नहीं हुआ है. ओके क्योंकि जो फिजिकल गेम्स हो रहे हैं उसके साथ में ऑनलाइन गेम्स आ गए और मुझे पता है कि आप लोगों ने काफी इंजॉय किया होगा इसको. यहाँ पर बहुत सारे ऑनलाइन गेम्स भी हैं. तो हम एक एक को इस पर डिस्कस करेंगे और इनके जो इससे रिलेटेड जितने भी लॉज हैं इंडिया के अंदर. ओके वी विल डिस्कस दैट आल्सो एंड वी विल डिस्कस प्रोज एंड कॉन्स ऑफ ईच एंड एवरीथिंग. ओके सो मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड. तो स्पोर्ट्स इंडियाज डाइवर्सिटी ऑफ कल्चर पीपल एंड ट्राइब्स एज वेल एज इट्स कॉलोनियल लेगेसी इज रिफ्लेक्टेड इन द वाइड वैरायटी ऑफ स्पोर्टिंग डिसिप्लिन्स इन द कंट्री. Why I here emphasize on the colonial legacy? क्योंकि colonial legacy gives a systematized system for this sports. Okay, अब चाहे वो क्रिकेट से मान लीजिए आप और अगर हम इसका medieval period और जो जो इसका ancient time है वहाँ पर जो महाभारत के अंदर जो खेल खेले जाते थे जो जिसकी वजह से महाभारत हुई तो वो भी इसमें शामिल है. ठीक है तो मेजर मेन स्ट्रीम स्पोर्ट्स सच एज क्रिकेट बैडमिंटन एंड फुटबॉल एंड हॉकी ये मेजर स्ट्रीम्स हैं अपने इंडिया के अंदर जिसमें से क्रिकेट सबसे ऊपर है. इंडिया हैज होस्टेड एंड कोस्टेड सेवरल इंटरनेशनल स्पोर्टिंग इवेंट्स लाइक 1987 वर्ल्ड कप 1996 वर्ल्ड कप 2011 वर्ल्ड कप और साइमल्टेनियसली 1951 एशियन गेम्स 1982 एशियन गेम्स 2010 कॉमनवेल्थ गेम्स और 2017 का जो फीफा वर्ल्ड कप था वो उसी के बाद में ये जहां तक ये सब थे एशियन गेम्स थे क्रिकेट वर्ल्ड कप था कॉमनवेल्थ गेम्स था यहां तक तो ठीक था. यहां तक देर वॉज नो सम रिजिड लॉस. ओके और वहां तक जरूरत भी महसूस नहीं होती थी. तो अभी स्टार्ट क्या हुआ है कि डोमेस्टिक स्पोर्ट्स जो स्टार्ट होने लगे जो लीग्स जैसे इंडियन प्रीमियर लीग T20 क्रिकेट इंडियन सुपर लीग फुटबॉल प्रो कबड्डी लीग हॉकी बैडमिंटन रेसलिंग लीग्स मतलब ये बहुत सारे अभी स्टार्ट हो गए हैं. तो इसके अंदर जो बैटिंग हो रही है इसके अंदर जो खेल पर पैसा लग रहा है ठीक है तो उन सब चीज को रेगुलेट करने के लिए उन सब चीज से रेवेन्यू जनरेट करने के लिए गवर्नमेंट नीड्स टू थिंक अबाउट इट कि हाउ वी विल रेगुलेट दिस ऑल स्पोर्ट्स इन बाय द स्पोर्ट्स लॉ. ओके Moving to the next slide, we have sports sponsorships and ecosystems in India. How it works? Okay, guys. So, grown. ये 2015 के अंदर मतलब 2015 में it has increased around 12.3%. ये इंडिया का डेटा है दोस्त. ये है 5,185.4 crore. बहुत बड़ा अमाउंट है. इतना अमाउंट हमारे जो देश का जो शिक्षा का बजट है उस पर भी खर्च नहीं होता है. ओके वहां से इतना हमें रिवेन्यू इस पे स्पॉन्सरशिप्स का रिवेन्यू आ जाता है. ओके इन 2015 अभी ये काफी बढ़ गया है. सो स्पोर्ट्स स्पॉन्सरशिप इन इंडिया ग्रू अप्रोक्स 17% ओवर ईयर बिफोर टू 9000 करोड़ इन 2019 अ रिपोर्ट बाय एंटरटेनमेंट स्पोर्ट्स डिवीजन प्रॉपर्टीज है अपनाए और ये एंटरटेनमेंट स्पोर्ट्स डिवीजन प्रॉपर्टीज ये डायरेक्टली अपने मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स जो है उनको ये रिपोर्ट करता है और मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स ही एक ऐसी सिंगल बॉडी है इंडिया के अंदर जो ऐसी रिपोर्ट्स पब्लिश करता है. बाकी जितने भी एसोसिएशन हैं चाहे वो ओलंपिक गेम्स से ले लो स्पोर्ट्स फेडरेशन ले लो और कोई भी जो एसोसिएशन है जैसे कि हॉकी बॉल वगैरह सारे दे नेवर डिस्क्लोज देयर इनकम देयर स्पॉन्सरशिप मतलब एनीथिंग दे नेवर डिस्कस. ओके अभी तक कर लो ये कहता है. सो मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स
है जो इम्पोर्टेंट स्टेक होल्डर्स हैं, सारा कुछ यही देखते हैं, मतलब सब कुछ निकलता यहीं से है, और एंड स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, दीज आर द टू मेन बॉडीज ऑन स्पोर्ट्स सिस्टम इन इंडिया. ओके, सो देर आर वेरियस स्टेक होल्डर्स ऑल्सो विच आर ऑटोनोमस इन इंडिया. ये ऑटोनोमस है और दे आर नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर एनीथिंग. अगर हमें कोई डेटा चाहिए तो आरटीआई वगैरह भी लगाते हैं, तो हमको मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स में लगा सकते हैं. वी कैन नॉट फाइल द आरटीआई अगेंस्ट द इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन. आप बताओ कि आपके कैसे आप लोगों ने कैसे कैसे रिक्रूट किए थे, कैसे कैसे सिलेक्शन किए थे, कौन कौन सी टीम्स थी. ओके, सो दे आर फ्री बर्ड. इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन एंड स्टेट स्पोर्ट्स फेडरेशन, एंड ऐसे ही इनके सबऑर्डिनेट ऑफिस डिवाइडेड ऑफिस हैं, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स एसोसिएशन. तो स्पोर्ट्स गवर्नेंस इन इंडिया ये कहता है कि ओनली टू स्पोर्ट्स एजेंसीज हमारी ऐसी हैं, ऐसे का यहाँ पे डिनोट है स्पोर्ट्स एजेंसी. ओके, स्पोर्ट एजेंसी गिविंग आउट फाइनेंशियल स्टेटमेंट इन पब्लिक डोमेन एंड ओनली वन ऑफ देम गेट्स इट ऑडिटेड बाय अ रिप्यूटेड ऑडिटर, जो हमारा कैग है. ओनली वन ऑफ 27 गवर्निंग स्पोर्ट्स बॉडीज हैव अ फॉर्मर स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी एज देयर प्रेसिडेंट, and only 9 of them have former or present players in the governing bodies. Only 2 sports associations have any kind of plan for the future, jisme se ek BCCI hai aur ek apna ye hockey jo federation hai. Aur isme se agar hum dekhe ki women constitute between 2% and 8% of sports agencies governing bodies. Aisa hai law ke andar, aisa guidelines ne diya hai ki aapko 2 se 8% women rakhne rakhne. Aur हॉकी इंडिया का एक जो फेडरेशन है वही एक एकमात्र ऐसा है जिसके अंदर 34% फीमेल रिप्रेजेंटेशन है. तो अब आते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स प्रोवाइड्स स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर एंड फाइनेंशियल असिस्टेंस बोथ डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली व्हाइल बॉडीज अंडर इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन इज इंटरेस्टेड विद रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑर्गेनाइजिंग मैचेस एंड इंटरनेशनल रिप्रेजेंटेशन. ओके, तो ये दो बॉडी हैं जो इन सब चीजों को फंड करती हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करवाती है. ठीक है, अब ये तो हमारा बस बेसिक नॉलेज की स्पोर्ट्स की क्या स्टेटस है हमारे इंडिया के अंदर. ओके, तो हमारा जो नेक्स्ट है स्पोर्ट्स लॉ. अब आते हैं हमारा स्पोर्ट्स लॉ, क्योंकि जहां पर कई बार हमें न्यूज पेपर्स में भी पढ़ने को मिलता है, कई बार कई केस स्टडीज में भी पढ़ने को मिलता है कि लाइक जो स्पोर्ट्स हैं, स्पोर्ट्समैन हैं, लाइक क्रिकेट जो खेलने वाले हैं, जो स्टेट लेवल की और जो नेशनल लेवल पर क्रिकेट खेलते हैं, उन लोगों वो लोग तो जा रहे होते इकोनॉमी क्लासेस के अंदर, और जो उसको एडमिनिस्टर करते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन जो है, वो जा रहे होते हैं बिजनेस क्लास के अंदर. उनके लिए तो जो फैसिलिटीज हैं जो जहाँ मिलनी चाहिए और जिन लोगों को मिलनी चाहिए, वो चीज़ों को देखते हुए तो एक गवर्निंग बॉडीज, एक लॉ की बहुत सख्त ज़रूरत है यहाँ पर. ओके, तो स्पोर्ट्स लॉ इन इंडिया ये कहता है कि इन इंडिया स्पोर्ट्स लॉयर टिपिकल डे गोज इनटू कॉन्ट्रैक्ट नेगोशिएशन. मतलब एक स्पोर्ट्स लॉयर की मैं एक व्यथा सुना रहा हूँ आप लोगों की, उनकी क्या हालत है इस लाइक में, इस फील्ड के अंदर. इन इंडिया स्पोर्ट्स लॉयर टिपिकल डे गोज इनटू कॉन्ट्रैक्ट नेगोशिएशन एंड कॉन्ट्रैक्ट ड्राफ्टिंग एंड वेरियस पर्सन असाइड फ्रॉम डीलिंग विद एनी फ्यूचर लीगल क्वेश्चन ही इज रिलाइड अपॉन टू ड्राफ्टिंग एंड एजेंट वर्क वेर इन द डज administrative work of keeping up the players portfolio place sponsorship and so on. मतलब very clearly defined कि administration work को क्या करना है and the lawyer work को क्या करना है. okay, और अगर हम sports law का जो status देखें India के अंदर, like IPR and sports देखें, intellectual property rights. okay, in India despite having a huge sport good manufacturing industry, not much IP has impacted intellectual property. like आपने देखा होगा कि like धोनी का हेलीकॉप्टर शॉट मेरे ख्याल से वो फेमस है. ओके, बट उसका हमने कोई पेटेंट नहीं लिया हुआ, मुझे नहीं पता उसका कहीं उसने अप्लाई किया है नहीं. बट लेकिन जैसे कि और भी कोई प्लेयर्स हैं, तो उनके जैसे फुटबॉल में प्लेयर्स हैं, उन लोगों के जो उनके जो पॉजेज हैं, ठीक है, उनके नाम से ही चीज़ों के ब्रांड बन रहे हैं, चीज़ों को एडवर्टाइज किया जा रहा है. ओके, तो ये एक ये भी एक फील्ड है जहाँ पर हमारे मतलब हमें या हमारे जो लॉ कमीशन ऑफ इंडिया है उसको देखना चाहिए, और स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया को इन सब चीज़ों को रेगुलेट करना चाहिए. कंपटीशन लॉ एंड स्पोर्ट्स
कंपटीशन लेवल जो है उसके अगर मायने में हम स्पोर्ट्स को देखें तो वी हैव ऑल इंडिया चेस फेडरेशन फॉर प्रिवेंटिंग इट्स प्लेयर्स फ्रॉम टेकिंग पार्ट इन टूर्नामेंट आउटसाइड. क्यों भाई? ऑल इंडिया चेस फेडरेशन को क्या है? मतलब अगर ऑल इंडिया चेस फेडरेशन का कोई टीम कोई बाहर के लिए मतलब इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर अगर खेलने जाता है तो व्हाट्स द प्रॉब्लम इन दैट? ओके, तो एटलीस्ट की एक इंडिया का रिप्रेजेंटेशन ही तो होता, बट दे हैव प्रिवेंटेड इट बिकॉज द कॉम्पिटिशन लॉ एंड स्पोर्ट्स का जो तालमेल है वो ठीक नहीं है. लाइक वी हैव नॉट एस्टेब्लिश्ड अ डिफाइंड रेगुलेशन अ डिफाइंड सर्कुलर विद दीज कमीशंस विद दीज लॉस एक्चुअली. तो ऐसे ही एक और एग्जाम्पल है हमारे पास कि BCCI जो क्रिकेट का सारा सिस्टम देखते हैं, BCCI सैंक्शंस ऑन द इंडियन क्रिकेट लीग और डिनाइल ऑफ अप्रूवल टू इंडियन जूनियर प्लेयर लीग इन दुबई. एक दुबई का केस भी हुआ था, वी विल टॉक अबाउट इट लेटर, हमारे पास है ये. तो नाउ वी कम ऑन द पॉइंट कि हमारे पास हम स्पोर्ट्स लोग को हमारे पास जो हमारा टॉपिक है बैटिंग एंड गैम्बलिंग वाला, तो वी विल सी दैट. ओके, सो बैटिंग, व्हाट इज बैटिंग? द एक्टिविटी ऑफ ट्राइंग टू विन मनी बाय प्लेसिंग अ बैट. छोटे बचपन में भी थे और ये बैटिंग का कोई डायमेंशन या कोई व्यू नहीं है कि लाइक आप बैटिंग किसी पर भी लगा सकते. ओके, क्योंकि इट्स अ पॉसिबल थिंग, इट्स अ चांस बेस्ड थिंग, क्योंकि इसमें आपको आपका सिक्स्थ सेंस लगाना है, यू डोंट नीड टू डू, कोई स्किल्स नहीं लगाने की जरूरत है. ओके, गैसिंग द रिजल्ट ऑफ रेस गेम एक्सेट्रा, इसके अंदर क्या है? बैटिंग है. तो बैटिंग और गैम्बलिंग इज इलीगल इन मोस्ट ऑफ इंडिया, बट देर इज नो लॉ दैट मेक्स ऑनलाइन बैटिंग एन इलीगल एक्टिविटी. ये भी हमारे लिए सबसे बड़ा ड्रॉबैक है इंडिया के अंदर. अब पता नहीं ये लीगल भी होना चाहिए, इलीगल भी नहीं होना चाहिए, इससे वेरी मच डिबेट एक्चुअली, एंड वी विल टॉक अबाउट इट लेटर कि इसको लीगल कर देना चाहिए या नहीं कर देना चाहिए. ठीक है, वी हैव प्रोज एंड कॉन्स ऑफ बोथ द साइड. ओके, तो ऑफशोर बैटिंग कंपनीज आर अपेरेंटली यूजिंग दिस लूपहोल टू इंडियंस टू बैट एंड प्रीटी मच एवरीथिंग. ओके, तो गैम्बलिंग, एंड व्हाट इज गैम्बलिंग? गैम्बलिंग इज द वेजरिंग ऑफ मनी और समथिंग ऑफ मटेरियल वैल्यू ऑन एन इवेंट विद एन अनसर्टेन आउटकम विद द प्राइमरी इंटेंट ऑफ विनिंग एडिशनल मनी और मटेरियल गुड्स. इसमें हमारे तीन एलिमेंट हैं जो गैम्बलिंग को कभी कभी कहते हैं कि इसको लीगलाइज कर देना चाहिए. ठीक है, क्योंकि गैम्बलिंग इज जस्ट लाइक गेम प्ले. ओके, आप कोई भी स्पोर्ट्स खेल रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं, वॉलीबॉल खेल रहे हैं, ये सभी ना इसी में गैम्बलिंग में है. गैम्बलिंग इज द वेजरिंग ऑफ मनी, मतलब पैसा तो कमाओगे. ठीक है, और समथिंग ऑफ मटेरियल वैल्यू ऑन एन इवेंट विद एन अनसर्टेन आउटकम विद द प्राइमरी इंटेंट ऑफ विनिंग एडिशनल मनी. इसकी जीत पर पैसा है. ओके, बैटिंग में क्या हो रहा है कि उसमें गैस कर रहे हो आप, और अगर आप जीत गए तो ठीक है, इसके अंदर आपकी स्किल्स तो यूज हो रही है एटलीस्ट कम से कम. ओके, सो वी हैव थ्री टाइप्स ऑफ गैम्बलिंग. जो ये टाइप्स ऑफ गैम्बलिंग है, ये कहीं ऐसा मतलब मुझे, मैंने जैसे गैम्बलिंग एक्ट पढ़ा उसमें तो नहीं लगा मुझे कि देयर इज मेंशन सम टाइप ऑफ गैम्बलिंग्स. ओके, इवन दे हैव नॉट मेंशन द क्लियर डेफिनेशन ऑफ गैम्बलिंग आल्सो. ओके, सो ये कहीं लिटरेचर है, तो लिटरेचर के अकॉर्डिंग ये तीन जो टाइप हैं गैम्बलिंग के, इसमें गैम्बलिंग पूरा फिट होता है. ओके, सो फर्स्ट इज अ रिक्रिएशनल गैम्बलिंग, सेकेंड इज अ प्रॉब्लम गैम्बलिंग, और थ्री कंपल्सरी पैथोलॉजिकल गैम्बलिंग. वी विल सी द ईच एंड एवरी डेफिनेशन व्हाट दे से. रिक्रिएशनल गैम्बलिंग वो होती हैं जो सिर्फ एक एंटरटेनमेंट, एक फन के लिए यूज, ठीक है, जिसमें कोई नेगेटिव इम्पैक्ट ना हो. नेगेटिव इम्पैक्ट ना तो फैमिली पर हो ना अपने खुद पर हो. ठीक है, ओनली फॉर फन एंड डज नॉट हैव अ नेगेटिव इम्पैक्ट ऑन द इंडिविजुअल और द फैमिली. प्रॉब्लम गैम्बलिंग क्या होती है? प्रॉब्लम गैम्बलिंग में यह है कि गैम्बलिंग हैज अ नेगेटिव इम्पैक्ट ऑन द इंडिविजुअल, फैमिली एंड वर्क, बट द इंडिविजुअल इज स्टिल एबल टू फंक्शन एट अ मिनिमम लेवल. ये प्रॉब्लम गैम्बलिंग को आप मान लीजिए कि लाइक कोई जुआ खेल रहा है और वो डेली जीत रहा है और डेली रिकवर कर रहा है. ओके, कोई प्रॉब्लम फैमिली या उसके वर्क से रिलेटेड नहीं हो पा रही. ठीक है, तो ये भी सम हाउ कहीं ना कहीं, जैसे कि गोवा में देखा जाए तो वहां पर जो कैसीनोस हैं, ठीक है, तो वहां पर ये ठीक है, वहां पर थोड़ा लीगल है, आप जा सकते हो, आपके पास पैसा है तो आप खेल सकते हो, और वो पैसा आपको मतलब आपका जो पैसा उसके उसमें डूब जाता है तो इफ डज नॉट इफेक्ट योर फैमिली एंड वर्क, तो ठीक है, इट विल कवर अंडर द प्रॉब्लम गैम्बलिंग.
पैथोलॉजिकल गैम्बलिंग, अब आप इन चीजों के आदि हो जाते हैं, ठीक है। पैथोलॉजिकल गैम्बलिंग जो कहते हैं कि चीट का स्वरूप जिसे कहते हैं, लाइक पैथोलॉजिकल गैम्बलिंग इज बीइंग अनेबल टू रिसिस्ट इंपल्सेस टू गैम्बल विच कैन लीड टू सर्व सीवियर पर्सनल और सोशल कॉन्सिक्वेंसेस। इसके आपको ऑलरेडी पता है इसके बारे में, जो भी सट्टेबाजी करते हैं, जो भी इसमें बैटिंग वगैरह, जो ऑनलाइन बैटिंग वगैरह, तो टाइप्स ऑफ गैम्बलिंग गेम्स कौन कौन सी गेम्स है, लॉटरी, बिंगो, कार्ड गेम्स, स्किल गेम्स, स्पॉटिंग इवेंट्स, हॉर्स डॉग ट्रैक, कैसीनो गेम्स, ऑनलाइन वेजिंग, स्टॉक मार्केट, ये सब चीजें गैम्बलिंग गेम्स में आते हैं। ओके, तो अब प्रोस क्या है गैम्बलिंग के, तो ट्यूरिज्म बढ़ता है, जैसे कि अभी हमारे इंडिया के अंदर जो है गोवा, दमन एंड सिक्किम है, वहां पर गैम्बलिंग अलाउ है, तो वहां पर अब जिसको दिल्ली वाले को खेलने जाना है तो वो वहां जाएगा, गोवा जाएगा, डैम दमन जाएगा, सिक्किम जाएगा, तो उसका एक टूरिज्म वहां के लोगों को, वहां की जगह का भी देखेगा अगर जाएगा, तो टूरिज्म बढ़ा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ा वहां का, बेटर हेल्थ हुई, चैरिटी, बेटर हेल्थ इसलिए कि लाइक इससे फिक्स टाइम एंटरटेनमेंट, ठीक है, कि जो लोग अमीर लोग होते हैं जिनके पास पैसा है, दे आर रिच, दे कैन स्पेंड योर मनी, देयर मनी इन सच गेम्स, चैरिटी हो सकती है, एंटरटेनमेंट हो सकता है, टैक्स रिवेन्यूज हो सकते हैं, क्योंकि गोवा, दमन एंड सिक्किम में जो है उनके लिए वहां पर लॉज बने हुए हैं, ठीक है, जैसे कि गोवा का गोवा कैसीनो लॉज है, सिक्किम का अपना एक लॉ है जो एक भारी भरकम रिवेन्यू जनरेट करके देता है, लाइक अगर मैं गलत नहीं हूँ तो लाइक अराउंड इन 2017 अराउंड 135 करोड़ रुपीज का रिवेन्यू अकेले गोवा ने जनरेट किया गया था, जो भी वहां के कैसीनो से, ओके, बाकी के गेम्स तो अलग है, सिर्फ वहां के कैसीनो से, तो दे हैव मतलब अगर ये गवर्नमेंट ये भी कहती है कि लाइक अगर जो कि रिकमेंडेशन है लॉ कमीशन की, वो ये भी कहती है कि अगर हर स्टेट में या हर ऐसी जगह ऐसे गेम्स के वो खोल दिए जाए तो टैक्स रिवेन्यू बहुत ज्यादा इकट्ठा किया जा सकता। अब हम देखते हैं इसके कौन से, इसके नुकसान क्या है, इसके नुकसान है फाइनेंशियल स्ट्रेन, पैसा डूब जाए, डिप्रेशन, क्रिमिनल एक्टिविटीज बढ़ सकती हैं, अब जिसको आदत पड़ गई उसका पैसा डूब गया वो तो कोशिश करेगा कि कहीं से भी पैसे लाए जाएं और फिर इसमें इन्वेस्ट किए जाए ताकि वो पैसा रिकवर किए जाए, तो ये एक विड्रॉल सिंड्रोम क्रिएट हो सकता है इसके, तो इम्पैक्ट ऑन चिल्ड्रन, और ऑनलाइन बैटिंग में आप देख रहे होंगे कि हो ही रहा है इम्पैक्ट ऑन चिल्ड्रन। तो कंट्रीज वेयर गैम्बलिंग इज लीगलाइज, ये कुछ कंट्री हैं जहां पर गैम्बलिंग लीगलाइज है, US, UK, चाइना, सिंगापुर, थाईलैंड, नेपाल एंड गोवा इन इंडिया। व्हाई आई मेंशन गोवा इन इंडिया, क्योंकि गोवा में मोस्ट प्रोबेबली सारे गेम्स लीगल है अगर गैम्बलिंग के देखे जाए तो, जैसे कि दमन एंड सिक्किम में कुछ गेम है जो वहां पर अब नहीं खेल सकते हो, मतलब लीगली नहीं खेल सकते। तो नेक्स्ट स्लाइड, अब आते हैं हमारे मेन टॉपिक पे, गैम्बलिंग लॉज इन इंडिया। इंडिया के अंदर कौन कौन से गैम्बलिंग लॉज है, कौन कौन से जुरिसडिक्शन को वो लोग कवर करते हैं। ओके, तो वी हैव द पब्लिक गैम्बलिंग एक्ट 1867, ये अपने अडॉप्टेड इन सर्टेन स्टेट्स ऑफ इंडिया, ये अपना एक सेंट्रल एक्ट भी है। द मोस्ट ऑफ दीज गेमिंग एनहांसमेंट्स वर इनएक्टेड प्रायर टू द एडवेंट ऑफ वर्चुअल और ऑनलाइन गैम्बलिंग, ये हुआ था 1867 में इंट्रोड्यूस, उसके बाद में इसका अमेंडमेंट नहीं आया, तो जो ये ऑनलाइन गेम्स वगैरह उस वक्त तो थे नहीं, एंड देयरफॉर प्राइमरली रेफर टू गैम्बलिंग एक्टिविटीज टेकिंग प्लेस इन फिजिकल प्रीमाइसेस डिफाइंड एज गेमिंग और कॉमन गेमिंग हाउसेस। गेमिंग और कॉमन गेमिंग हाउसेस, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा हम पढ़ेंगे ये क्या होते हैं। इट इज नॉट ए सेटल्ड पोजिशन ऑफ लॉ एज टू वेदर दीज प्रोहिबिशन एक्सटेंड टू द ऑनलाइन मीटिंग, ये अभी तक नहीं है, वेदर IT एक्ट में कहीं हमें मेंशन है, बट लेकिन ये यहाँ पर गैम्बलिंग एक्ट में प्रॉपरली मेंशन नहीं है कि आपके ऑनलाइन जो भी गैम्बलिंग, जो भी ऑनलाइन मीडियम के जो भी गेम्स हैं उन पर ये लागू होता है या नहीं। मेरे ख्याल से अगर आप लोगों को याद हो तो अभी थोड़े दिन पहले गूगल प्ले स्टोर ने पेटीएम को बैन कर दिया था अपनी वेबसाइट, यू कैन डाउनलोड पेटीएम थ्रू द गूगल ऐप स्टोर, क्योंकि वो उसके गूगल ऐप स्टोर के जो भी गाइडलाइंस हैं उनसे मैच नहीं कर रहा था। और वो गाइडलाइंस क्या हैं, वो गाइडलाइंस कहती हैं कि यू
ऑनलाइन बैटिंग को उन्होंने बैन कर रखा है, गूगल ने, ऑनलाइन बैटिंग नहीं होनी चाहिए। और पेटीएम क्या करता है, पेटीएम ने अपना ये बीपीएल और एक करके एक गेम है ऑनलाइन बैटिंग का, तो वहां पर ये इन्होंने स्टार्ट किया था जहां से वो लोग उसमें पॉइंट्स कमा सकते थे, और वो पॉइंट्स जो ये जोमैटो और जो स्विगी है उनको वो फूड जो फूड परचेज करने में वो लोग उसको उस पॉइंट्स को यूज कर सकते थे। तो ये जो सेम नोटिस है वो जोमैटो और स्विगी को भी गया था कि भाई आप लोग ऐसा ना करें और ये ऑनलाइन जो बैटिंग है उसको बढ़ावा देता है ऑनलाइन, जिसके अंदर डीपीएल मेरे ख्याल से क्रिकेट गेम है जिसमें आप लोग अपना क्या कहते हैं वो अपना लोग अपनी टीम चूज कर सकते हो और उसका जो जो गेम का जो कंक्लूजन है वो टीम के बेसिस पे नहीं आपकी स्किल के बेसिस पे है। तो ऐसा करके ये एक कोर्ट में केस भी चल रहा है, आई डोंट नो कि ये ठीक हुआ है या नहीं अभी तक। तो व्हाट आर द प्रोहिबिशंस इंक्लूडेड इन द पब्लिक गेमिंग एक्ट इज दैट ओविंग कीपिंग ऑक्यूपाइंग और हैविंग केयर एंड मैनेजमेंट ऑफ ए गेमिंग हाउस कॉमन गेमिंग हाउस ओके। और गेमिंग हाउस और कॉमन गेमिंग हाउस इज लाइक कि गेमिंग हाउस तो ये है कि आप खेल रहे हो, कॉमन गेमिंग हाउस है कि आप बहुत सारे लोग एक साथ मिलकर के खेल रहे हो ओके। एडवांसिंग और फर्निशिंग मनी फॉर द पर्पसेस ऑफ गैम्बलिंग टू पर्संस फ्रीक्वेंटली एनी सच गेमिंग हाउस ओके। गैम्बलिंग इन ए कॉमन गेमिंग हाउस और प्रेजेंट फॉर द पर्पस ऑफ गैम्बलिंग इन ए कॉमन गेमिंग, ये सब इसमें प्रोहिबिशंस कुछ दिए गए हैं। और इनके जो पनिशमेंट है पब्लिक गैम्बलिंग एक्ट 1867 के जो पनिशमेंट है वो अराउंड है फाइन है 200 रुपीज का ठीक है। और पब्लिक गेमिंग एक्ट के अंदर ऐसा भी है कि ये फाइन 200 है और ये मेरे ख्याल से 300 तक अगर आप खेल रहे हैं तो 100 है और आप दो एक ग्रुप बना करके खेल रहे हैं तो उसमें मेरे ख्याल से 200 तक है मैक्सिमम फाइन। अभी उस वक्त का लॉ बना हुआ है, इसमें कुछ अमेंडमेंट हुए नहीं तो फाइन में भी कोई अमेंडमेंट नहीं हुए। और इसकी जो सजा है सजा के अंदर भी सिर्फ 1 महीने की सजा है, नॉट मोर देन 1 मंथ ओके। नेक्स्ट है गैम्बलिंग लॉज इन इंडिया में ही वी विल कंटिन्यू दिस साइड कि सिक्किम एक्ट एंड सिक्किम ऑनलाइन गेमिंग रेगुलेशन रूल्स 2009 जो सिक्किम एक्ट है ये जो अमेंडमेंट होके आया कि सिक्किम ऑनलाइन गेमिंग रेगुलेशन रूल्स जो ऑनलाइन बैटिंग स्टॉक एक्सचेंज वाले जो गेम्स होते हैं इन सब चीजों को इन लोगों ने लीगलाइज कर दिया ओके। और दे आर जनरेटिंग रेवेन्यू फ्रॉम दिस ऑल्सो इन 2009। अब ये जो 2009 में अगर ये एक्ट आया है तो 2009 में इसकी जो पेनल्टीज हैं वो भी इंक्रीज कर दी गई हैं और पेनल्टीज लाइक 10,000 20,000 समथिंग कुछ पेनल्टीज हैं। और सिक्किम कैसीनो गेम्स कमेंसमेंट है जो कंट्रोल एंड टैक्स रूल्स 2007 सिक्किम कैसीनो लॉस के नाम से भी जाना जाता है सिक्किम कैसीनो गेम्स कमेंसमेंट कंट्रोल एंड टैक्स ठीक है। इसके अंडर सारे गेम्स जितने भी वहां पर होते हैं तो वो रेगुलेट होते हैं ठीक है ना, जितने भी वहाँ पे कैसीनोज हैं वो भी रेगुलेट होते हैं इसी के अंडर में, जितने भी लाइसेंस वहाँ पे बनाए जाते हैं जितने भी कैसीनोज के लिए वो भी वहाँ से इशू किए जाते हैं। नागालैंड एक्ट एंड द नागालैंड प्रोहिबिशन ऑफ गैम्बलिंग एंड प्रमोशन एंड रेगुलेशन ऑफ ऑनलाइन गेम्स ऑफ स्किल रूल्स ओके 2016। तो अभी नागालैंड का क्या सिस्टम है, इट्स लाइक इट हैज मेंशन कि ऑनलाइन गेम्स ऑफ स्किल रूल्स ओके। तो दे हैव नॉट मेंशन अ क्लियर गाइडलाइन कि व्हाट आर द गेम्स विल कंसीडर एज अ ऑनलाइन गेम्स ओके। बट दे हैव मेड अ लॉ कि इफ एनी ऑनलाइन गेम विल प्ले इन दिस टेरिटरी ऑफ नागालैंड ओके तो जो भी होगा जो भी वहां के रिवेन्यूज होंगे जो भी वहां को लाइसेंस है यू हैव टू परचेज दैट लाइसेंस अगर आपको ऐसे कुछ हाउसेस चलाने हैं और अगर आपको उसमें वहां पर जाकर के खेलना है तो यू हैव टू पे द टैक्सेस ऑन योर टिकट्स जो भी आप लोग वहां यूज करते हो। एक है तेलंगाना गेमिंग एक्ट 1974 ये जो सेंट्रल एक्ट आया था उससे बाद में ही हो गया था ये तेलंगाना गेमिंग अमेंडमेंट एक्ट आया है 2017 इसमें भी सेम काइंड ऑफ प्रोविजंस है। और द आंध्र प्रदेश गेमिंग एक्ट 1974 एंड आंध्र प्रदेश गेमिंग रूल्स 1976 फिर इसका अमेंडमेंट भी हुआ है आंध्र प्रदेश गेमिंग अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस आया 2020 में 2020 के अंदर ओके ऑन सितंबर 23 को आया है ये एपी ऑर्डिनेंस के नाम से जानते हैं इसमें। तो
इसके अंदर क्या अमेंडमेंट हुआ है, जो मेजर अमेंडमेंट है वो मेजर अमेंडमेंट है कि प्रिवेंट स्टेकिंग मनी ऑन गेम्स ऑफ स्किल्स, प्रिवेंट स्टेकिंग मनी ऑन गेम्स ऑफ स्किल्स। गेम्स ऑफ स्किल्स में है हमारे पास हॉर्स राइडिंग, जो हॉर्स वाले जो हॉर्स रेसिंग वाले जो गेम्स है, जो गेम्स ऑफ स्किल्स, ठीक है, तो उसमें इन्होंने बैटिंग वगैरह जो भी है उसको इलीगल कर दिया है, और उसके लिए अगर कोई हो रहा है तो उसके लिए लीगलाइज करने के लिए उसके वहां पर क्लब बनाए गए हैं, और उस क्लब के थ्रू आप लोग ये यूज कर सकते हो। एक लॉ है इंडिया में कि द प्राइस कंपटीशन एक्ट 1955 PCA, जो लाइसेंस रिक्वायर्ड करता है, जो लाइसेंस आर रिक्वायर्ड अंडर दिस एक्ट, मतलब इसके अंदर लाइसेंस चाहिए अगर आपको कोई गेम खेलना है, ठीक है। ये भी एक सेंट्रल एक्ट है जो इन सभी एक्ट पर रेगुलेट करता है, और गुजरात प्रिवेंशन ऑफ गेमिंग एक्ट 1887, तो उन्होंने गुजरात में क्या किया हुआ है वहां के अमेंडमेंट में कि पोकर को इन्होंने प्रोहिबिटेड किया है, इन्होंने कोई अमेंडमेंट नहीं किया है, दे हैव जस्ट सर्कुलेटेड अ गाइडलाइन जो वहां की गुजरात हाईकोर्ट की गाइडलाइन। ओके, सो अगेन बैटिंग, इफ द बैटिंग इज ऑन गेम ऑफ चेंस, दिस इज प्रोहिबिटेड इन मोस्ट इंडियन स्टेट्स। और अभी जितना हम पढ़ पाए हैं गेम ऑफ चांस और गेम ऑफ स्किल के बारे में, मैंने इन दोनों को हाईलाइट इसलिए किया है कि बड़ा स्लाइड सा डिफरेंस है। स्लाइड सा डिफरेंस है कि गेम ऑफ चांस, गेम ऑफ चांस तो आप उसकी प्रिडिक्शन करते हो कि क्या रिजल्ट्स हो सकते हैं किसी भी गेम के, और गेम ऑफ स्किल में क्या है कि आप अपना स्किल यूज कर रहे हो कि कितना आप खेल सकते हो। लाइक गीता रानी केस, गीता रानी वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया एंड उड़ीसा, जो गीता रानी केस है, इसकी अगर आप तो आप थ्योरी पढ़ोगे तो थ्योरी में मेरे ख्याल से उसमें कहीं ना कहीं इसमें एक मैंने पढ़ा है उसमें मेंशन है कि ये गेम ऑफ स्किल जो वहाँ पे कुछ गेम था, तो गेम ऑफ स्किल का मतलब उन्होंने ये बताया कि हाउ मच यू कैन फ्रीक्वेंट योर स्किल्स टू प्ले दैट गेम। ओके, और देर इज नो प्रेडिक्शन कि हाउ मच, एंड वॉट एवर एफर्ट्स यू हैव मेड इन दैट गेम, दिस विल कम कंसिडर एज अ गेम ऑफ स्किल एंड इट वुड बी लीगलाइज। ओके, और गेम ऑफ चांस में क्या है कि इस टोटली शर्त के बेसिस पे कि लाइक ये घोड़ा जीतेगा, लाइक वो घोड़ा जीतेगा, ठीक है। तो ये एक बार में दोनों खेले जा सकते हैं, गेम ऑफ स्किल्स, लाइक हॉर्स रेसिंग आती है गेम ऑफ स्किल में, पर लेकिन हॉर्स रेसिंग पर जो भी बैटिंग लगाई जा रही है दैट विल कंसिडर एज अ गेम ऑफ चांस, दैट विल कंसिडर एज अ बैटिंग। ओके, तो करंटली द स्टेटस ऑफ स्पोर्ट्स बैटिंग as a game of skill is in caution before the Supreme Court of India in the case of Geeta Rani versus Union of India and Odisha, Geeta Rani case, ye aap pad sakte ho. Or only the state of Sikkim permits sports betting under a license through the intranet within the state of Sikkim only. Abhi humne baat ki thi iske bare mein, jo Sikkim Act hai, jinhone online jo ye uska license deta hai wahan pe, jo unki territory mein they can, we can play. Okay, the authority in Sikkim is the finance, रिवेन्यू एंड एक्सपेंडिचर डिपार्टमेंट जो वहाँ का है, दे इशू द लाइसेंस फॉर दिस। ओके, एंड दे हैव मेंशन अ रिजिड गाइडलाइन कि उनको ये फॉलो करना ही करना। ओके, ये भी है। तो बैटिंग ऑन फिजिकल हॉर्स रेसेस रेगुलेटेड बाय द टर्फ क्लब, अगर जीके में कभी क्वेश्चन आ जाएगा लाइक टर्फ क्लब्स जो हैं इंडिया के अंदर वो जो हॉर्स रेसेस हैं उनको रेगुलेट करते हैं, एंड अंडर द रिस्पेक्टिव स्टेट लेजिस्लेचर ऑफ लाइसेंसिंग रजिस्ट्रेशन, जिसके बारे में हमने अभी थोड़ा बता लिया। ओके, तो अभी इन सब चीजों के अलावा लाइक वी हैव अनदर काइंड ऑफ गेम, इट्स नॉट अनदर काइंड ऑफ गेम, इट्स अ सब्स्टिट्यूट ऑफ बैटिंग एक्चुअली, लाइक फैंटेसी बैटिंग। फैंटेसी बैटिंग का क्या है कि लाइक पेमेंट टू बैक अ लीग और पोर्टफोलियो सिलेक्शन ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम, फॉर एग्जाम्पल इन रिलेशन टू स्पोर्ट्स और शेयर्स। Only the Nagaland state has enacted a license regime for virtual sport fantasy league games when offered online. Authority finance commissioner जो वहाँ वो देते हैं इसका लाइसेंस। अब fantasy betting के अंदर क्या क्या mention है, fantasy betting के अंदर देख लीजिए आपके जितने भी online जितने भी betting हैं, मतलब कि जितने भी betting sites हैं, ठीक है, DPL मान लो, MPL मान लो, जो भी game खेलो खेलो इंडिया पे जीतो कुछ पैसा, सब उसका कुछ वो था डायलॉग था, और भी जितने भी ऑनलाइन जितने भी गेम्स है वो सब चीजें इसमें मेंशन।
सो वी हैव सम इंटरेस्टिंग फैक्ट्स एट द लास्ट कि फ्लोटिंग कैसीनोज जो हैं इंडिया के अंदर दो ही जगह हैं, मतलब दो ही फ्लोटिंग कैसीनोज हैं जो जो कि मंडावी रिवर जो है गोवा के अंदर है उसके ऊपर है. हम लोग एक बार गए थे वहाँ बट वी डिड नॉट गेट द चांस प्ले देयर क्योंकि इट्स वेरी क्या कह सकते हैं वेरी हाई प्राइस, बहुत ज़्यादा उसमें मतलब पैसा यू नीड टू इन्वेस्ट. हाँ बट विजिट का कोई पैसा नहीं है, यू कैन गो देयर. ओके सो जस्टिस बी एस चौहान की जो गाइडलाइन है वो इसमें मेजर है. अगर आप अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं. एंड मेरे ख्याल से ये आरजेएस ने भी लास्ट टू लास्ट ईयर के जो आरजेएस के एक दो पेपर्स हुए उसमें भी मेरे ख्याल से एक दो क्वेश्चंस यहाँ से पूछे गए हैं कि जस्टिस बी एस चौहान की जो गाइडलाइंस हैं वो कैश वो ये जो ऑनलाइन गैमलिंग है उसके बारे में क्या कहती हैं. तो ये कहते हैं कि कैशलेस गैमलिंग हो जानी चाहिए, कैशलेस गैमलिंग सारा ऑनलाइन पोर्टल होना चाहिए और जितने भी कैसीनोज हैं उनको उनको लाइसेंस दिए जाने चाहिए और लाइसेंस के साथ में उनपे ऑनलाइन रेगुलेट किया जाना चाहिए और उनको आधार कार्ड से लिंक कर देना चाहिए. आधार कार्ड और पैन कार्ड से लिंक करने से क्या होगा कि तो गवर्नमेंट कैन जो गवर्नमेंट की नज़र में रहेगा वो पैसा जो भी इसमें इन्वेस्टमेंट होगा जितना भी होगा. और जस्टिस बी एस चौहान की गाइडलाइन ये भी कहती है कि इसको बैटिंग और इसको गैम्बलिंग को लीगलाइज कर देना चाहिए. और लीगलाइज क्यों कर देना चाहिए कि जब कैश जब हम एक स्टेट से लाइक गोवा से अगर हम 135 करोड़ एक साल में रिवेन्यू जनरेट कर सकते हैं तो आप सोचिए कि कितना रिवेन्यू हम कहाँ कहाँ से जनरेट कर सकते हैं. ठीक है तो और इसके अंदर एक एम्प्लॉयमेंट की भी बहुत सारी उन्होंने बात की है कि ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो रेगुलेट कर सकती हैं तो अगर हम इन चीज़ों को देखा जाए तो हमें कर देना चाहिए. इसके अलावा उन्होंने गाइडलाइंस भी सजेस्ट की हैं जस्टिस बी एस चौहान ने. ओके और एक हमारे पास जो केस है बीसीसीआई वर्सेस क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ बिहार एंड उड़ीसा का जो केस है इसके अंदर एक गाइडलाइन आई थी. इसके अंदर गाइडलाइन ये आई थी कि जो क्रिकेट एसोसिएशन है और बीसीसीआई है इनका एक रेगुलेटिंग बॉडी जो है वो बनानी चाहिए जो अपार्ट दैट कि मिनिस्ट्री ऑफ यूथ तो है ही, ठीक है स्पोर्ट्स का है ही और स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया है ही, पर इनके अलावा भी एक मिडवे बनाना चाहिए ताकि जितना भी मनी इनसे जितना भी रिवेन्यू जनरेट किया जा रहा है और जितने भी इसमें ऑनलाइन क्राइम्स हो रहे हैं उनको रोका जा सके. ठीक है बॉम्बे वेजर्स एक्ट है मुंबई के अंदर, ये बिल्कुल गैम्बलिंग को बैन करता है. ठीक है इसमें आप वहां पर गैम्बलिंग नहीं कर सकते बॉम्बे वेजर्स के, बट लेकिन स्टिल देर इज अनदर एक्ट जहां पर कैसीनोज हैं वैसे बॉम्बे में ऐसी बात नहीं है और वहां पर दे कैन यू कैन प्ले अंडर दैट एक्ट. ओके बट बॉम्बे वेजर्स एक्ट है वो गैम्बलिंग को बैन करता है. आईटी एक्ट है 2000 का. आईटी एक्ट में क्या है फाइन है 1,00,000 रुपए का. अब जैसे कि बॉम्बे वेजर्स एक्ट में जैसे गैम्बलिंग को बैन करता है तो इट डजंट मीन कि वो गैम्बलिंग को बैन कर देता है तो दूसरे एक्ट के अंदर आप कैसे खेल सकते हो, ऐसा नहीं है. वहां पर बॉम्बे वेजर्स एक्ट में एक्सेप्शन दिए गए हैं. एक्सेप्शन किनको दिए गए हैं, एक्सेप्शन जो वहां पर कैसीनोज हैं जो वहां पर रजिस्टर्ड लाइसेंस कैसीनो है सिर्फ वहीं पर खेल सकते हो, अदरवाइज आप अपना नहीं बना सकते वहां पे. ओके और जैसे आईटी एक्ट 2000 है तो आईटी एक्ट जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट है इंडिया का 2000 इसके अंदर क्या है कि फाइन दे रखा है 1,00,000 रुपए का. और ये फाइन किस पर है, ये फाइन है अगर आपकी जो ऑनलाइन गेमिंग साइट्स हैं जितने भी ऑनलाइन बैटिंग साइट्स हैं अगर वहां पर कोई ऑसी मटेरियल वहां पर अगर पब्लिश हो रहा है अगर अगर ऐसी वेबसाइट्स वहां पर बेची जा रही है पिक्चर्स वहां पर बेची जा रही है लिंक वहां पर दिए जा रहे हैं तो दैट साइट विल बी ब्लॉक एंड उसका 1,00,000 रुपए जुर्माना और उसकी 10 साल की सजा भी उसके ऑनर को हो सकती है. और इफ सम यूजर इज यूजिंग दिस तो 2,00,000 रुपए जुर्माना और 20 साल की सजा भी वहां पर हो सकती है, ऐसा कुछ वहां पर मैंशन हुआ है. और गोवा दमन एंड सिक्किम जहाँ है यहाँ पर प्रॉपरली गैम्बलिंग अलाउ है, आप वहाँ हो सकता है. ठीक है और इसके अलावा भी सुप्रीम कोर्ट ने भी गाइडलाइंस दी हैं इस केस के अंडर भी दी हैं और जस्टिस बी एस चौहान के अंडर भी दी हैं कि वी नीड टू क्रिएट ए लीगल फ्रेमवर्क फॉर दिस फॉर सच काइंड ऑफ ऑनलाइन स्पोर्ट्स. ओके क्योंकि आज की डेट में अगर देखे जाए तो they are like prevalent in the youth. आज का जो जितना भी youth है जितना भी play कर रहा है जितने भी games वो खेल रहा है online जितने भी games खेल रहा है तो उसके अंदर ये सभी चीजें mentioned है मेरे. और
So that's it, and we can now you can ask for the question. Thank you so much, sir. The session is open for question and answers. So anyone, any student who has any questions, please ask one by one. I hope I touched the every corner of the topic. Yes, it was very elaborative, sir. It was very kind of, it's a bundle of information that I'm sure that students would have been able to just take it as an wonderful information. Any questions, any other thing? And also students have been calling me about the PPT. Sir, can you please send me the PPT? Sure, sure. So that I can just forward it to them. Sure, definitely. Thank you so much. Anyone, any question? Any query about anything or maybe anything else? Okay. Good afternoon, sir. This is Parekh. Yes, okay. Yes, beta. Sir, as you had said that we can apply RTI in only two, only this Ministry of Youth Affairs and Sports Authority of India, okay, and not to their other stakeholders. Why, sir? Because जो इनका autonomous body जो इन्होंने बनाया है National Sports Federation, National Olympic Association, ये सारे जो भी RTIs इसके अंदर आते हैं, they will report to the Ministry of Youth Affairs and Sports. Okay, so ultimately they not entertain anything क्योंकि ये सब sub bodies हैं. और we think like that कि Indian Olympic Association, अरे यार Indian Olympic Association is like a association of the India. They are responsible for organizing the events, national and international. They are responsible for sending the players in international platforms. ऐसा करके, but they have no authority to ministry, even to review such kind of things. अगर कोई भी RTI है भी, तो they will circulate to this. They will forward to Ministry of Youth Affairs and Sports. I don't know why, but लेकिन इन्होंने mention ऐसा ही किया हुआ, like इनकी जो guidelines. Okay, sir. और इसकी वजह से ही जो भी आरटीआई के आपके क्वेश्चंस होते हैं, लाइक एक आरटीआई जब मैं इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन जो वाला उसमें था, उसका एक डिवीजन है न्यू दिल्ली के अंदर, आई वाज देयर एज एन इंटर्न. तो हम लोगों का काम था आरटीआई वगैरह देखने का. तो जितने भी आरटीआई आते थे पोस्टों के, ऐसा नहीं कि नहीं आते थे, बहुत सारे आरटीआई आते थे, बट लेकिन वी व्हाट वी डू जस्ट वी सेग्रीगेट दीज थिंग्स इन अ वेरी क्लासिफिकेशन फॉर्मेट की लाइक ये आरटीआई इस चीज के लिए है एंड वी जस्ट मूव फॉरवर्ड टू मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स. I also asked the same question ki aap log kyun nahi jawab de sakte. They said ki we are not entitled for that. Okay. Okay, sir. Thank you, sir. Any other query? Okay. I assume everyone is very clear about everything that you have just explained, sir. Thank you so much for this wonderful session, and I think the students have already have been very clear about everything that you have explained, and if there is anything that I'll ask them to mail it to you so that they can have this interaction further if they want. And thank you so much. Please send me the PPT, and I would like to extend the heart thanks to you so to take your time out and join us in this session, and we look forward to more of these kind of sessions with you. Thank you so much. Welcome, welcome. Thank you so much. Thank you. Thank you, guys. Thank you so much, sir. Thank you to listen to me. Thank you, sir. All the students are thank you, sir. Yes, all the students are advised to leave the meeting now. I have taken the attendance from this, and I'll forward the attendance to your respective teachers for this session. And we'll have the sports and policy class tomorrow at the same time, 1:15, on our Teams portal. And BA, LLB, first year are advised to